क्या आप जानते हैं सबसे तेज भूकंप किस शहर में आते हैं? तो चलिए जानते हैं दुनिया के 3 ऐसे देश जहां भूकंप सबसे ज्यादा आते हैं। फैक्ट नंबर 3, जापान। यहाँ हर साल हजारों छोटे और बड़े भूकंप दर्ज होते हैं। 2011 का जापान भूकंप इतना शक्तिशाली था कि उसने धरती की धुरी तक हिला दी थी। फैक्ट नंबर 2, इंडोनेशिया। यहाँ आए एक भूकंप ने सुनामी पैदा की थी जिसने लाखों लोगों की जान ले ली। ये देश दुनिया के सबसे खतरनाक भूकंप जोन में आता है। फैक्ट नंबर 1 को जाने से पहले अगर आपको ऐसे ही नॉलेज वाले वीडियो चाहिए तो कृपया हमारे चैनल टेक्निकल फैक्ट को सब्सक्राइब करना मत भूले दोस्तों। फैक्ट नंबर 1, नेपाल। 2015 का नेपाल भूकंप इतना शक्तिशाली था कि पूरे काठमांडू शहर का नक्शा बदल गया। वैज्ञानिक कहते हैं यहाँ किसी भी समय फिर एक बड़ा भूकंप आ सकता है।